मित्रों, आप सभी का हमारे इंडियन योगा एंड प्राणायाम चैनल पर पुनः स्वागत है। आप सभी को सुप्रभात, नमस्ते। मित्रों, मैं खांसी के बारे में आपको आजकल वीडियो डाल रहा हूं। उसी में अगली कड़ी में खांसी का वीडियो में ये है कि सूखी खांसी हो जाती है, जो कि आदमी दिन भर खांसता है करता रहेगा, कफ निकलता नहीं है। कई बार जोर से आता है और कफ जो अंदर ही रह जाता है, तो कफ तो निकलता ही नहीं, बिल्कुल फेफड़े में सूखा पड़ा हुआ है। इसलिए उसको दूर करने के लिए आपको मात्र एक पॉइंट ये है, अपने हाथ के यहाँ पर ये पॉइंट होता है, यहाँ फेफड़े से रिलेटेड पॉइंट्स होते हैं। आपको ये चीज़ यहाँ पर दबाना है। यहाँ पर जब आप दबाएंगे तो आपकी सूखी खांसी से आराम मिलेगा। इसको ऐसे भी दबा सकते हैं, ऐसे भी दबा सकते हैं, या इसको यहाँ पर ऐसे ऐसे पूरा भी दबा सकते हैं। ये दोनों हाथों में पॉइंट यहाँ पर होता है और इससे सूखी खांसी से आपको जो है आराम मिल जाता है। इसको जो है आपको 18 से 20 बार दबाते हुए ऐसे दबाइए या ऐसे करके दबाइए। इससे आपको सूखी खांसी से आराम मिल जाएगा। यहाँ पर एक ही पॉइंट है, यहाँ पर फेफड़े के रिलेटेड कई पॉइंट्स हैं, सूखी खांसी का पॉइंट उन्हीं में से एक है और इससे आपको बहुत जल्दी सूखी खांसी से आराम मिल जाता है। आज के वीडियो में मैंने आपको ये सूखी खांसी के बारे में बताया। सूखी खांसी के बाद आपको मैं अगले वीडियो में कफ वाली खांसी के बारे में बताऊंगा। जिनको ये बीमारी हो जाती है वो दिन भर खांसते रहते हैं, परेशान रहते हैं, सांस में भी परेशानी होती रहती है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। ये सूखी खांसी का पॉइंट आप समझ लीजिए। यहाँ पर ये पॉइंट है, दोनों हाथों में है और इसको आप चाहें तो ऐसे ऐसे करके दबा लीजिए पूरे यहाँ पर ऐसे। यहाँ से गैस के रिलेटेड भी पॉइंट्स होते हैं, फेफड़े से और हृदय से संबंधित पॉइंट्स भी होते हैं। तो आपको ये ऐसे भी दबा सकते हैं तो उसमें दब जाएगा, या इसको ऐसे करके दबा लीजिए, या फिर यहाँ पे इसको ऐसे करके दबाइए। दोनों हाथों में पॉइंट्स हैं ये, और आपकी सूखी खांसी ठीक हो जाएगी। मित्रों, आज के वीडियो में बस इतना ही। आप सभी से अनुरोध है कि आप हमारा ये चैनल लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं और अपने मित्रों के साथ शेयर भी करें। आप सभी को सादर प्रणाम, धन्यवाद हमारा वीडियो देखने के लिए।